अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों ये गाड़ी है होंडा सिटी 2000 मॉडल। गाड़ी में मसला है फ्यूल माइलेज का। गाड़ी वैसे ठीक है, आइडल पे स्मूथ है, कोई मिसिंग नहीं है, कोई लैक ऑफ पावर नहीं है। पिकअप भी ठीक है गाड़ी का, लेकिन गाड़ी पेट्रोल की एवरेज नहीं दे रही। तो इसमें आता है जेन्युइन ग्रिप 3 वायर वाला, जिसके साथ स्किनर अटैच कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखें तो पैसेंजर साइड की तरफ जहाँ पर आपका राइट पाँव आता है, वहाँ पर ये सब्ज़ कलर का खॉल मिल जाता है। इसमें दो ग्रिप होते हैं, एक 2 वायर वाला होता है, ठीक है, मैनुअल डायग्नोस करने के लिए, और दूसरा होता है 3 वायर वाला, जिसे हम स्किनर अटैच कर सकते हैं। ठीक है, ये वाला 3 वायर वाला है, इसे स्किनर अटैच कर सकते हैं। तो इसके लिए एक अलहदा से केबल मिलती है, जो कि एक तरफ से 3 वायर वाली होती है और दूसरी तरफ से 16 वायर वाली होती है। तो वो केबल मेरे पास मौजूद नहीं है, उससे बंदा स्किनर अटैच कर सकता है। तो उसके लिए मैं ये जो OBD पोर्ट वाला ग्रिप है, ये मैं इसके साथ अटैच करूँगा और फिर देखते हैं स्किनर लगा कर के गाड़ी में मसला क्या आ रहा है। दोस्तों इस ग्रिप में जो पहली वायर है ब्लू कलर की, ये के लाइन की वायर है। ठीक है, ये वाली वायर के लाइन की है और ये OBD पोर्ट के 7 नंबर पिन पे लगेगी। ठीक है, और इसके साथ जो वाइट वायर है, ठीक है, ये वाली वाइट वायर और ग्रीन स्ट्रिप, ये डायरेक्ट करंट है पॉजिटिव 12 वोल्ट, ये OBD पोर्ट के 16 नंबर पे लगेगी। और ये जो वायर है ब्राउन ब्लैक, ये OBD पोर्ट के 4 और 5 नंबर पे लगेगी और ये ग्राउंड की वायर है। ठीक है, OBD पोर्ट को आप इस तरह से पकड़ेंगे तो इसके ऊपर आपको 1 नंबर, 9 नंबर, 16 नंबर और 8 नंबर लिखा हुआ नज़र आ जाता है। ठीक है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। ठीक है जी, आपको नज़र आ रहा होगा। इस तरह से आप ग्रिप को रखेंगे तो इस तरह से आपने पिन आउट इसके लगा लेने, अगर आपने लगाना हो तो। ठीक है जी, इसमें यहाँ पर नंबर आपको नज़र आ रहे होंगे इसके। ठीक है, ये के लाइन के वायर है, इसकी 7 नंबर। और नीचे जो वायर है वाइट कलर की पहली वायर, ये वाली, ये 12 वोल्ट की वायर है। और ये जो ब्राउन और ब्लैक है, ये ग्राउंड की वायर है, 4 और 5 नंबर। ठीक है जी, तो इसे मैंने लगा लेता हूँ। तो ये ग्रिप मैंने लगा लिया और अभी मैंने स्कैनर अटैच किया हुआ है जी। तो अभी इसके साथ कनेक्ट करते हैं, गाड़ी अभी स्टार्ट है और डेटा स्ट्रीम की रीडिंग वगैरह चेक करते हैं। ठीक है जी, सॉफ्टवेयर मैंने ओपन कर लिया। ये लॉन्च की डिवाइस है 2.0। ठीक है, यहाँ एशियन, उसके बाद होंडा, ओके करना है जी। ठीक है जी, अभी कम्युनिकेशन यानी कि लोडिंग कर रहा है। तो यहाँ पर 3 पिन DLC पे क्लिक करेंगे। ठीक है जी, होंडा सिटी, ये उसने इसके नंबर वगैरह दे दिए हैं जी। तो यहाँ पर हेल्थ रिपोर्ट करते हैं जी। ठीक है जी, नो फॉल्ट कोड है, इसमें कोई फॉल्ट कोड नहीं है। तो अभी मैं जाता हूँ डेटा स्ट्रीम में और देखते हैं रीडिंग वगैरह। ठीक है जी, ऑटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर अल्टरनेटर आप देख सकते हैं, तकरीबन 37-34-37% तक काम कर रहा है। बैटरी वोल्टेज भी ठीक है, कूलेंट टेम्परेचर अभी 70 पे पहुँचा है।
इंजन स्पीड 800 850 के करीब है। और फ्यूल इंजेक्टर पोर्ट तकरीबन 2.90 के आसपास है। IS कमांड 17.25, इंडिकेट टम्परेचर 33 डिग्री सेल्सियस, IMA 2.46 44-46 और TP सेंसर 1.33 डिग्री है। ठीक है जी। यहाँ पर आप देखें तो बकाया रीडिंग तो सभी ठीक है, लेकिन जो स्पार्क एडवांस है वो 16 कुछ है, तो मेरे ख़्याल में ज़्यादा। तो इंशाल्लाह इस गाड़ी को अभी प्रॉपर तरीके से टून अप करना है और एवरेज वगैरह की सेटिंग करनी है। तो इंशाल्लाह अभी तो सिर्फ इतनी वीडियो, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, क्योंकि इसका काफ़ी काम करना है टून अप के हवाले से। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं पूरी डिटेल के साथ आप लोगों से शेयर करूँगा कि किस तरह से हमने इसके ऊपर काम किया था। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा।